उन्वान पुरस्कार आवाज़ का राज। कहानी। पहला बाब, अनोखी आवाज़। एक दिन एक छोटे से गांव में बच्चे खेल रहे थे कि अचानक उन्हें जंगल की तरफ से एक अजीब सी आवाज़ सुनाई दी। अली, जो कि सबसे बहादुर था, ने कहा, "ये आवाज़ कहाँ से आ रही है? हमें देखना चाहिए।" ज़ैनब ने थोड़ी झिझक के साथ कहा, "लेकिन जंगल में जाना खतरनाक हो सकता है।" हसन, जो हमेशा मुहिम जोई के लिए तैयार रहता था, ने जोश से कहा, "यही तो मज़ा है। चलो, चलते हैं।" आखिरकार अली, ज़ैनब और हसन ने फैसला किया कि वो जंगल की तरफ जाएंगे और आवाज़ का पता लगाएंगे। दूसरा बाब, जंगल की तरफ सफ़र। जब बच्चे जंगल में दाखिल हुए तो हर तरफ दरख्त थे जो लंबे और पुरस्रार लग रहे थे। उन्होंने हर कदम के साथ आवाज़ की तरफ बढ़ने की कोशिश की। आवाज़ कभी करीब, कभी दूर महसूस होती थी। अचानक अली ने एक छोटा सा रास्ता देखा जिस पर कदमों के निशान थे। ये कदमों के निशान शायद हमें आवाज़ की तरफ ले जाएं, अली ने कहा। बच्चे निशानात की पैरवी करते हुए आगे बढ़े, लेकिन रास्ते में उन्हें बहुत सी अजीब व गरीब चीज़ें मिलीं, जैसे पुराने दरख्तों पर खर्चों के निशान और जड़ी बूटियों की खुशबू। तीसरा बाब, पुरस्रार गार। कदमों के निशानात उन्हें एक छोटे गार की तरफ ले गए। गार के अंदर से वही अजीब सी आवाज़ आ रही थी। बच्चे थोड़े डरे हुए थे, लेकिन अली ने कहा, "हम यहाँ तक आ ही गए हैं, हमें अंदर जाकर देखना चाहिए।" ज़ैनब ने डरते हुए कहा, "लेकिन ये खतरनाक हो सकता है।" हसन ने हिम्मत करते हुए कहा, "हमें एक दूसरे का साथ देना होगा।" उन्होंने अपनी टार्च जलाकर गार में दाखिल हो गए। गार के अंदर अंधेरा और नम माहौल था और दीवारों पर अजीब व गरीब नक्काश बने हुए थे। चौथा बाब, अजीब संदूक। गार के अंदर कुछ फासले पर उन्हें एक पुराना संदूक मिला जो ज़मीन पर पड़ा था। संदूक बहुत पुराना लग रहा था और उस पर कदीम ज़ुबान में कुछ लिखा हुआ था। हसन ने कहा, "शायद ये वही है जो हमें आवाज़ की तरफ ले जा रहा है।" अली ने एहतियात से संदूक खोला और अंदर एक कदीम किताब और कुछ चमकदार पत्थर मिले। किताब में एक नक्शा था जो गार की पोशीदा राहों का नक्शा मालूम होता था। ज़ैनब ने हैरानी से कहा, "ये सब क्या है?" पांचवां बाब, पुरस्रार आवाज़ का राज। जब बच्चे किताब को पढ़ने की कोशिश कर रहे थे, गार के अंदर एक मध्यम सी रोशनी रोशन हो गई। एक बूढ़ा पुरस्रार शख्स सामने आया। "मैं हूँ हकीम लतीफ़," बूढ़े ने कहा। "ये मेरी किताब है और ये आवाज़ जो तुम सुन रहे हो, दरअसल मेरी आजमाइश की पुकार है।" आजमाइश? अली ने हैरानी से पूछा। हकीम लतीफ़ ने मुस्कुराकर कहा, "हाँ, मैंने इस किताब और संदूक को यहाँ छोड़ा ताकि कोई बहादुर बच्चा उन्हें तलाश कर सके। इस किताब में कदीम राज हैं और पत्थरों में पोशीदा ताकतें।" छठा बाब, खजाना और सबक। हकीम लतीफ़ ने बच्चों को बताया कि ये पत्थर उनके गांव की हिफाजत के लिए हैं और ये कि वो खुद एक मुहाफिज थे जो गांव को खतरात से बचाने के लिए गार में रहते थे। उन्होंने बच्चों को उनके बहादुरी और तजस्सुस की तारीफ की। अली, ज़ैनब और हसन ने किताब और पत्थरों को एहतियात से उठाया और गांव वापस लाए। गांव वालों ने उन्हें खुश आमदीद कहा और उनकी बहादुरी की कहानी सुनकर खुश हुए। हकीम लतीफ़ ने उन्हें बताया कि उनकी यह मुहिम जोई उन्हें यह सिखाने के लिए थी कि किस तरह खौफ का सामना करना और उस पर काबू पाना चाहिए। बच्चे अपने गांव की हिफाजत के लिए किताब और पत्थरों को हकीम लतीफ़ की निगरानी में महफूज जगह पर रखवा दिए। इस मुहिम जोई के बाद अली, ज़ैनब और हसन ने न सिर्फ एक पुरस्रार आवाज़ का राज हल किया बल्कि अपने गांव की हिफाजत के जिम्मेदार भी बन गए।